एक शांत गांव में अचानक एक विशाल 8 फुट का तोता गिरता है। गांव वाले डर कर भागते हैं, लेकिन एक चालाक आदमी उसे जाल में फंसाकर बांध देता है और एक लकड़ी के कमरे में बंद कर देता है। तोता डर, भूख और तन्हाई में धीमी आवाज में रोने लगता है। तभी दूर से एक मोटी तगड़ी बतख वॉडलिंग करती हुई आती है। वो अपनी चौड़ी चोंच से दरवाजा तोड़कर तोते को आजाद कर देती है। दोनों खेतों के रास्ते भागते हैं। गांव वाले पीछे दौड़ते रहते हैं, लेकिन तोता फिर भी सुबकता रहता है, क्योंकि किसी ने अब तक लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं किया होता।